मिस्टर अरविंद जी प्लीज पिक अप द कॉल। अरविंद बाबू आपके डैडी का फोन आया है, प्लीज अपना फोन को रिसीव करें और बात करें। आपका डैडी का फोन आया है अरविंद जी प्लीज पिक अप द कॉल। बहुत ही जरूरी बात करनी है अरविंद बाबू, प्लीज अपना फोन को रिसीव करें और बात करें। प्लीज पिक अप द कॉल अरविंद बाबू, प्लीज पिक अप द कॉल, प्लीज फोन को रिसीव करें प्लीज।